न्यूयॉर्क शहर में कल रात को कुछ ऐसा हुआ जिसने पूरी दुनिया को चौंका दिया। लेडी लिबर्टी, जिन्हें हमेशा मशाल थामे हुए शांति की मूर्ति के रूप में देखते हैं, उन पर कल रात आसमानी बिजली गिर गई। ये दृश्य इतना खौफनाक और अद्भुत था कि इसे देखने वाले हर शख्स की सांसें थम गईं। एक इंस्टाग्राम पेज जिसका नाम है डंटवूसा ने इस घटना का फोटो पोस्ट किया, जो देखते ही देखते वायरल हो गया। फोटो में साफ देखा जा सकता है कि कैसे बिजली का एक शक्तिशाली गोला सीधा मूर्ति के हाथ पर जाकर गिरा। अब तक तो आप ये सोच रहे होंगे कि ऐसा कैसे हो सकता है, क्या ये कोई खराब संकेत है? अभी तक ये पता नहीं चल पाया है कि आखिर हुआ क्या था। अधिकारी इस मामले की जांच कर रहे हैं। अगर आपको इन सभी में दिलचस्पी है तो प्लीज हमें फॉलो करें।